आज हम जानेंगे विदाउट कंडक्टर की सिंगल फेज स्टार्टर वायरिंग कैसे करते हैं। वो डायग्राम में आप बने रहे और डायग्राम में आप A to Z कंप्लीट वायरिंग डायग्राम सीखे, ताकि हम वीडियो में जाते हैं और शुरू करते हैं। सो गाइस, मैं हूं संतोष, आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम जानेंगे सिंगल फेज स्टार्टर पैनल बोर्ड विदाउट कंडक्टर के हम कैसे स्टार्टर को वायरिंग करते हैं, वो डायग्राम के जरिए आज समझेंगे। पहले मैं आपको बता दे रहा हूँ डायग्राम में क्या क्या इक्विपमेंट है। एमीटर, वोल्ट मीटर, स्टार्टिंग कैपेसिटर, रन कैपेसिटर, होल्ड पुश बुताम, अनो पुश बुताम, इंडिकेटर, एमसीबी विद टर्मिनल ब्लॉक। कैसे वायरिंग करते हैं वो आपको डायग्राम में समझा रहे हैं। पहले हम टर्मिनल ब्लॉक आर टर्मिनल से शुरू करेंगे। ये टर्मिनल से हम एमसीबी, ये टर्मिनल में हम कनेक्शन जोड़ लेना है। ऐसा आपको दिखा रहे हैं, जोड़ लेना है। एमसीबी में ऑलरेडी हम कनेक्शन कर दिए हैं। एमसीबी तो सीरीज कनेक्शन होता है और एमीटर भी सीरीज कनेक्शन होता है। हम पहले हम एमीटर एमसीबी यहाँ से ए टर्मिनल से एमीटर का ए टर्मिनल में हम सीरीज कनेक्शन कर देते हैं। एमीटर भी सीरीज कनेक्शन होता है। ऐसा जोड़ लेना है। इधर भी ऐसा जोड़ लेना है। आपको अभी मैं बताया एमसीबी से एमीटर का ए टर्मिनल में जोड़ लेना है। ऑलरेडी हम जोड़ दिए हैं। पहले दोस्तों हम फेस वायर की वायरिंग कर लेते हैं, डायग्राम में समझते हैं। एमसीबी ए टर्मिनल से एमीटर का ए टर्मिनल में हम जोड़ दिए हैं। दूसरे टर्मिनल से हम ये अन्य पुश बुताम की ए टर्मिनल और वोल्ट मीटर का ए टर्मिनल और स्टार्टिंग कैपेसिटर की ए टर्मिनल में जोड़ लेना है। उसके बाद हम यहाँ पर आर लिखा हुआ है ए टर्मिनल में ला लेना है। पहले आपको मैं बता रहा हूँ लाइव की वायरिंग करते हैं। गैस यहाँ से हम जोड़ लेते हैं ए टर्मिनल से। होल्ड पुश बुताम की ए टर्मिनल में जोड़ लेना है। लाइव वायर जोड़ लेना है। ऐसा आपको अभी मैं बताया कि यहीं से हम ये टर्मिनल में जोड़ना है। ऐसा जोड़ लेना है। पहले आपको मैं बता रहा हूँ पहले हम लाइव की वायरिंग कर रहे हैं। लाइव का वायरिंग कंप्लीट करके हम न्यूट्रल की वायरिंग करेंगे। गाइस, हम ए टर्मिनल से अनु पुश बुताम में दे दिए होल्ड पुश बुताम। ए होल्ड पुश बुताम से हम ए मीटर में हम जोड़ लेते हैं वायर, मतलब डायग्राम में हम जोड़ लेते हैं। गाइस, ये विदाउट कंडक्टर की हम वायरिंग कर रहे हैं। वीडियो को बिल्कुल स्किप ना कीजिए, ताकि आपको अच्छा से पता चले हम कैसे वायरिंग करते हैं। गाइस, ऑलरेडी हम वोल्ट मीटर में दे दिए हैं। यहीं से हम ये स्टार्टिंग कैपेसिटर की ए वायर में हम जोड़ लेते हैं। यहीं से हम आपको दिखा दे रहा हूँ, आपको अच्छा से दिखा रहे हैं। यहीं से ऐसा ए टर्मिनल से कैपेसिटर की ए टर्मिनल में ऐसा जोड़ लेना है। दोस्तों, लाइव का वायर कंप्लीट स्टार्टिंग कैपेसिटर तक कर दिए हैं। यहीं से हम आर टर्मिनल में जोड़ लेना है। लाइव वायर यहाँ से हम आर टर्मिनल में प्रोवाइड कर दिए हैं ऑलरेडी। गाइस, आपको तो साफ साफ दिखाई दे रहा होगा कि हम
कैसे वायरिंग कर रहे हैं डायग्राम गाइस कंप्लीट कर दिए हैं। अभी हम कैपेसिटर की एक वायर को हम आर टर्मिनल में जोड़ दिए हैं और कैपेसिटर का अभी 3 वायर बाकी रह गया। स्टार्टिंग कैपेसिटर के 2 वायर और रनिंग कैपेसिटर का 1 वायर। हम इसको हम कैसे वायरिंग करते हैं, कंप्लीट करने के बाद हम न्यूट्रल की वायरिंग करेंगे। हमारा इंडिकेशन कैसे वायरिंग होता है, जब मोटर स्टार्ट होगा उस समय हमारा इंडिकेटर यहाँ ब्लिंकिंग करता रहता है स्टार्टर में, उसके जैसे हम यहाँ पर वायरिंग करेंगे। आपको पहले मैं बताया हूँ कि हम स्टार्टिंग कैपेसिटर की वायरिंग कंप्लीट कर देते हैं, उसके बाद हम न्यूट्रल की वायरिंग करेंगे और इंडिकेशन की भी वायरिंग करेंगे। ये अन्नो पुश बुताम है। अन्नो पुश बुताम की ए टर्मिनल से स्टार्टिंग कैपेसिटर की ए टर्मिनल में जोड़ लेना है। कैसे जोड़ते हैं वो भी आपको दिखा रहे हैं, डायग्राम बना रहे हैं ताकि आपको साफ साफ पता चले कि हम डायग्राम में कैसे वायरिंग करते हैं। जोड़ लेना है ऐसा। जोड़ दिए हैं। यहाँ से आपको मैं बताया हूँ एक स्टार्टिंग कैपेसिटर की ये वायर में जोड़ लेना है। जोड़ लेना है ऐसा। यहाँ भी हम लूप बना देते हैं ताकि अच्छा से पता चले। गाइस आपको मैं अभी बताया कि नो पुश बुताम से स्टार्टिंग कैपेसिटर की ये वायर में जोड़ लेना है। जोड़ दिए हैं। ये स्टार्टिंग कैपेसिटर और रन कैपेसिटर की 2 वायर अभी बाकी है। इसको हम कैसे वायरिंग करते हैं वो आपको बता रहे हैं। आई होप कि हम इस कलर से वायरिंग कर रहे हैं ताकि आपको अच्छा से पता चले। यहीं से हम स्टार्टिंग कैपेसिटर की एक वायर और रनिंग कैपेसिटर की एक वायर आपस में हम लूप कर देते हैं। ऐसा लूप करके गाइस ये हमारा वाई टर्मिनल RYB ये वाई टर्मिनल को जोड़ लेना है। ऑलरेडी हम वाई टर्मिनल में जोड़ लेते हैं। वाई टर्मिनल में कनेक्शन कर दिए हैं। गाइस ऑलरेडी कैपेसिटर की वायरिंग कंप्लीट हो गया। अभी हम इंडिकेशन की वायरिंग कैसे करते हैं, पहले हम इंडिकेशन की पहले लाइव वायर की वायरिंग कंप्लीट कर देते हैं। रनिंग कैपेसिटर कि आर वो टर्मिनल से यहाँ से ले जाने से भी होगा और एमसीबी की आउटपुट यहाँ से उठाने से, क्योंकि हम स्टार्टर में हम एमसीबी से ऑन ऑफ करते हैं। आई होप कि आप अच्छा से समझ गए होंगे गाइस। यहाँ से ले जाने से भी एक ही बात है और हमारा यहाँ से ले जाने से भी एक ही बात है। एमसीबी से जोड़ लेते हैं। ऐसा जोड़ लेना है। आपको मैं अभी बताया कि हम ये इंडिकेटर की ये टर्मिनल में हम जोड़ लेना है। लाइव वायर ऑलरेडी हम प्रोवाइड कर दिए हैं। गाइस फेस की वायरिंग कंप्लीट हो गया इंडिकेटर से में, इसमें हम न्यूट्रल की वायरिंग करेंगे। वो कैसे करते हैं, यहाँ पर अन लिखा हुआ है, यहाँ से हम न्यूट्रल वायर जोड़ लेते हैं। यहाँ से हम जोड़ ले हैं। वायर को हम कहाँ पर जोड़ना है आपको मैं यहाँ से बता रहा हूँ। गाइस ऑलरेडी ये टर्मिनल ब्लॉक की न्यूट्रल टर्मिनल से ए मीटर की ए टर्मिनल में दे देना है। ये पैरेलल कनेक्शन होता है वोल्ट मीटर, ए मीटर सीरीज कनेक्शन होता है। आप सभी को तो ये पहले से मालूम है। गाइस यहाँ से हम न्यूट्रल प्रोवाइड कर लेते हैं। ये परफेक्ट, इस डायग्राम में कुछ ऐसा गलती नहीं है। आप एक बार इसको देखकर बना सकते हो, ये आपका 100% सक्सेस होगा। गाइस मैं आपको लाइव प्रूफ बना रहा हूँ डायग्राम। गाइस ऑलरेडी हम न्यूट्रल प्रोवाइड कर दिए हैं वोल्ट मीटर में। ये वोल्ट मीटर से इंडिकेशन के ए टर्मिनल में हम ज्वाइंट कर देते हैं, न्यूट्रल प्रोवाइड कर लेते हैं। यहाँ से हम ऐसा प्रोवाइड कर लेने हैं हमारे इंडिकेशन की ये टर्मिनल में।
इंडिकेशन की ये टर्मिनल ऑलरेडी हम ज्वाइंट कर दिए हैं। ऑलरेडी ज्वाइंट हो गया है कंप्लीट। आई होप कि गाइस इंडिकेशन में हम ए मीटर की वायरिंग कंप्लीट कर दिए हैं। गाइस अभी एक वायरिंग हमारा बाकी रह गया, RYB स्टार्टर। ये समरसेबल है, समरसेबल में हम RYB तीनों वायर प्रोवाइड करते हैं। केबल और वाई केबल ऑलरेडी कंप्लीट कर दिए हैं, बी केबल अभी बाकी है। बी केबल हमारा कॉमन वायर बोलते हैं, रनिंग वाई स्टार्टिंग, और बी हमारा कॉमन है न्यूट्रल। हम ए न्यूट्रल से हम ए न्यूट्रल को हम कॉमन यहाँ से हम सीरीज कनेक्शन कर देंगे, यहाँ से हम कॉमन कर देंगे ताकि आप अच्छा से समझ सके कि डायग्राम वीडियो कैसे बनाते हैं। यहाँ से हम न्यूट्रल प्रोवाइड कर दिए हैं टर्मिनल ब्लॉक में। ऑलरेडी कंप्लीट विदाउट कॉन्टैक्टर की स्टार्टर वायरिंग कंप्लीट हो गया है। आई होप ये वायरिंग तो कंप्लीट हो गया, एक वायरिंग अभी बाकी रह गया है। वो वायरिंग कौन सा वायरिंग आपको हम बता रहे हैं। ये कैपेसिटर है, स्टार्टिंग कैपेसिटर को डिस्चार्ज करने के लिए हम यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगा देते हैं और स्टार्टिंग के वायर की दो वायर को हम आपस में सीरीज कनेक्शन कर देंगे कि हमारा स्टार्टर जब रन मोमेंट रहेगा डिस्चार्ज करने के लिए काम में आता है रेजिस्टेंस। ओके गाइस, मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट पा सके। इस वीडियो को वॉच करने के लिए